ऊंची आवाजें लगाकर सौदा बेचना मजदूर का कसूर बन गया। बासर चौधरी और इसके साथियों ने फेरी वाले को मार मार कर बेहाल कर दिया। मसलूम मोहम्मद रमजान गांव ठट्ठा अली की गलियों में ऊंची आवाज लगाकर अमरूद बेच रहा था। गांव के चौधरी मुलजिम मुदस्सर ने ऊंची आवाज लगाने पर बुरा मनाया। मुलजिम के साथी मजलूम को पकड़कर डेरे पर ले गए और लातों मुक्कों के बाद छड़ियों से तशद्दुद किया जाता रहा। मुलजिमान के बेईमाना तशद्दुद से मजलूम रमजान दर्द से चीखता चिल्लाता रहा, मगर मुलजिमान को तरस न आया। मुलजिमान ने अमरूद बेचने वाले पर तशद्दुद की वीडियो बनाकर खुद ही सोशल मीडिया पर वायरल कर दी। बासर चौधरी और इसके हवारियों के खिलाफ थाना सदर फर्रुखाबाद पुलिस ने ताहाल कोई कार्रवाई नहीं की।